रे बन्ने भाई, मैं हूँ फाइबर, विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट का राजा। दिल को मजबूत बनाता हूँ, स्किन को चमकाता हूँ। अरे याप्पे वाह। तेरा काम अपने जगह, पर मैं हूँ असली एनर्जी मशीन। मेरे पास पोटेशियम, कार्बोहाइड्रेट और मैग्नीशियम है। खेल कूद में मैं ही नंबर 1। छाल बनाने अब डिस्कशन छोड़, ये तो जनता ही डिसाइड करेगी कौन ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। You tell, who is stronger between us? Write in comments.